अरे ये टेढ़ा मुंह करके क्यों स्माइल कर रहे हो? शाहरुख खान हो क्या? सीधा करो। हाँ, थोड़ा और। अरे करो ना। अब इतना दांत क्यों फाड़ रहे हो? कम दिखाओ। हाँ, अब थोड़ा शरीर घुमाओ। अरे मुंडी नहीं, सिर्फ शरीर यार, जैसे शूटिंग सेटिंग वाले फोटो में होता है। हाँ, अब ये पांव क्यों हिला रहे हो? नौटंकी करा रहे क्या हमसे?